श्री चैतन्य मनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपकदामयहं ददाति शापदान्तिकं वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवम् स्वाद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिनिति नामिने नमस्ते सारसती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे वंशाकल्पतरूपस्य कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः नमो महावदन्नाय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्ने गौरतिशे नमः हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेशो गोपिका कांत राधा कांत नमस्तुते सप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी विषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये नीलाचल निवासाय नित्याय परमात्मने बलभद्र सुभद्राभ्यं जगन्नाथाय ते नमः जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौर भक्तवृंद हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे मुखं करोति वाचालं पुंगं लंघयते गिरिं यत्कृपा तमहं वंदे श्रीगुरुं दिनतारिणं परमानंदमाधवं श्रीचैतन्यईश्वरम् हरे कृष्ण ललितम वीरः सरिदा स्मितो शोभनम् स्निग्धेन पंगपुंखेन स्मृता प्रेमोदर्मात् Translation. Puranjan. 4.25.25. Puranjan, the hero, became attracted by the eyebrows and the smiling face of the very beautiful girl and was immediately pierced by the arrows of her lusty desire. When she smiled shyly, she looked very beautifully to Puranjan, who, although a hero, could not refrain from addressing her. Purport. Every living entity is a hero in two ways. When he is victim to the illusory energy, he works as a great hero in the material world.
as a great leader, politician, businessman, industrialist, etc. And his heroic activity contributed to the material advancement of civilization. One can also become a hero by being a master of the senses, a Goswami. Material activities are false heroic activity, whereas the restraining the senses from the material engagement is great heroism. However great a hero one may be in the material world, he can be immediately conquered by the lump of the flesh or blood known as a breast of woman. In the history of material activity, there are many examples, like Roman hero Antony, who became captivated by the beauty of Cleopatra. Similarly, a great hero in India named Baji Rao became victim of a woman during the time of Maharashtrian politics, and he was defeated. For history, we understand that formerly politicians used to employ beautiful girls who were trained as Vishakanya. This girl had poison injected into their body from the beginning of their lives, so that in due course of time they would become so immune to the poison and so poisonous themselves that simply by kissing a person they could kill him. This poisonous girl were engaged to see an enemy and kill him with a kiss. Thus there are many instances in human history of the heroes who were being curbed simply by women. Being part and parcel of Krishna, every living entity is certainly a great hero, but due to his own weakness, he becomes attracted to the material features. Krishna bahirmukho hoya bhagavancha kare, nikotastha maya tare jhapatiya dhare. It is said in Prema Vivarta that when a living entity wants to enjoy material nature, he is immediately victimized by the material energy. A living entity is not to force to come into the material world. He makes his own choice. Being attracted by the beautiful woman, every living entity has freedom to be attracted by the material nature or to the stand as a hero and resist that attraction. This is simply a question of the living entities being attracted or not being attracted. There is no question of his being forced to come into contact with the material energy. One who can keep himself steady and resist the attraction of the material nature is certainly a hero and deserve to be called as Goswami. Unless one is master of the senses, he cannot become Goswami. The living entity can take one of two positions in this world. He may become servant of his senses or he may become master of them. By becoming a servant of the senses, one becomes a great material hero. And by becoming the master of the senses, he becomes a Goswami or spiritual hero. Hari Bol. तो ये जो स्टोरी है नारद मुनि प्राचीनी वरिषद राजा प्राचीनी वरिषद को बता रहे हैं पुरंजन की कहानी। प्राचीनी वरिषद एक बहुत पुण्यवान राजा थे और वो बहुत पशु सैक्रिफाइस को क्या बोलते हैं एनिमल्स पशु बलि दे रहे थे यज्ञ के कारण। जनरली राजा लोग पशु बलि उस समय के विधि था और उस पशु बलि देने के द्वारा उनका यज्ञ किया जाता था और यज्ञ का उद्देश्य था
कि भगवान को प्रसन्न करे, और उसके लिए अलग अलग पशुओं का बलि दिया जाता था उपयुक्त ब्राह्मण के द्वारा और उपयुक्त मंत्र उच्चारण करने के द्वारा। लेकिन उस यज्ञ की विधि था, उद्देश्य था कि जो जितने भी पशु का हत्या हो रहा है या बलि दिया जा रहा है उनको मनुष्य शरीर प्राप्त होगा, और यज्ञ के द्वारा प्रजा का कल्याण होगा, हाँ, और लोग भगवान के शरणागत होंगे। लेकिन प्राचीनी परिषद प्रचुर मात्रा में पशु बलि दे रहे थे, क्योंकि उनके उद्देश्य था स्वर्ग लोक में जाना और भौतिक सुखों का प्राप्ति करना। तो जो कि पशु बलि या यज्ञ के जो पर्पस है उसके खिलाफ है। तो नारद मुनि प्राचीनी वरिष्ठ के जो इस प्रकार भोग वृत्ति है उसको समझ के उनको उद्धार करने की बारे में सोच रहे थे। और फिर जब उन्होंने प्राचीनी परिषद से मिला तो उन्होंने पुरंजन के एक कहानी बताया। तो पुरंजन नाम के एक व्यक्ति था जो एक एक शहर जिनका नाम है भारतवर्ष, उस शहर या देश में आया था, और उस देश में आके उस देश की अलग अलग फैसिलिटी, उस देश के राजधानी और ये दर्शन करके बहुत आकर्षित हो गया, और वो उसको अलग अलग प्रकार से भोग करने की चिंतन कर रहे थे। तो उस शहर जो है बहुत सुंदर तरीके से सजा हुआ था, लेक, गार्डन्स, फ्लाईओवर, बड़ा बड़ा बिल्डिंग्स, रेस्टोरेंट, और उसके बीच में एक शहर था, उस बीच में उसका राजधानी था। और इस श्लोक में नारद मुनि कह रहे हैं, जो पुरंजन द हीरो बिकम अट्रैक्टेड बाय द आईब्रोज एंड द स्माइलिंग फेस ऑफ द ब्यूटीफुल गर्ल एंड वाज इमीडिएटली पियर्स बाय द एरोज ऑफ हर लस्टी डिजायर। और फिर जब पुरंजन आए उस शहर में, तो उस शहर में एक बहुत सुंदरी कन्या को देख के उनके जो सुंदरता, उनके हंसी देख के उनके प्रति आकर्षित हो गए, और जब उस कन्या के जो कामपूर्ण दृष्टि है उसको देख के पुरंजन बहुत आकर्षित हो गए, और उनके साथ संबंध करने की इच्छा या उनके साथ बात करने की इच्छा उनको उनसे बात करने की इच्छा से अपने आप को रोक नहीं पाए। तो पुरंजन हालांकि एक बहुत बड़ा व्यक्ति था, राजा था, लेकिन एक स्त्री के सुंदरता और उनके जो कामपूर्ण हंसी देख के अपने आप को रोक नहीं पाए। तो प्रभुपाद जी तात्पर्य में बोलते हैं, तात्पर्य में लिखते हैं के तात्पर्य में लिखते हैं प्रभुपाद जी कि हम लोग दो प्रकार से हीरो बन सकते हैं। एक प्रकार के हीरो
भौतिक तरीके से कोई बन सकता है हीरो, या भौतिक जगत में लोग लोगों को दिखाने के लिए, अपने इंद्रियों को संतुष्टि के लिए, अपने लाभ पूजा प्रतिष्ठा को बढ़ाने के लिए समाज में हीरो बनने की प्रयास करते हैं कि बहुत बड़ा पॉलिटिशियन बनते हैं, बहुत बड़ा क्रिकेटर बनते हैं, बहुत बड़ा फिल्म स्टार बनते हैं, बहुत बड़ा डॉक्टर बनते हैं, बहुत बड़ा बिजनेसमैन बनते हैं। लेकिन ऐसे हीरो जब कोई स्त्री के सौंदर्य, विशेष करके शारीरिक सौंदर्य हैं, उनके मुंह, उनके शरीर के अलग अलग अंग को देख के उनके उस उसके पास हार जाते हैं। और उसके उदाहरण प्रभुपाद जी दे रहे हैं के रोम के राजा थे, हैं हीरो थे एंटनी, और वो सारी दुनिया जीतने के बाद उनके एक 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 सुंदर स्त्री क्लियोपेट्रा के पास हार गए। तो ऐसे बहुत जूलियस सीजर, बहुत सारे उदाहरण हैं, हर देश में हर हर फील्ड में ऐसे बहुत सारे उदाहरण। सीरियसली सुनो, सवार जन्म कुमार जन्म हमारे जन्म, तो ऐसे जो राजा जो भौतिक जगत में बहुत बड़े बनने के बहुत बहुत बड़े बनते हैं, लेकिन एक स्त्री के सौंदर्य के पास या अपने इंद्रियों के पास हार जाते हैं। लेकिन लेकिन असली हीरोइज्म उसमें है, प्रभुपाद जी लिखते हैं, वन कैन ऑल्सो बिकम हीरो बाई बींग द मास्टर ऑफ द सेंसेस। ए गोस्वामी, द मैटेरियल एक्टिविटीज आर फॉल्स हीरोइक एक्टिविटी, वेर एज द रेस्ट्रेनिंग द सेंसेस फ्रॉम द मैटेरियल एंगेजमेंट इज द ग्रेट हीरोइज्म। तो असली हीरोइज्म वो है अगर हम लोग इंद्रियों के दासत्व नहीं करके इंद्रियों के अधिपति जो हैं कृष्ण की सेवा करते हैं, वो जीवन के सफलता है। कि अगर हम लोग इंद्र की सेवा नहीं करके, मन की सेवा नहीं करके, हमारे फॉल्स ईगो की सेवा नहीं करके कृष्ण की सेवा करें, तो और कृष्ण ऋषिकेश हैं, तो ऋषिकेश तुम्ही ऋषि को दोमिया, तो ऋषिकेश जो होते हैं, ऋषिकेश की सेवा करने से हमारे इंद्रिय जो होता है संतुष्ट हो जाते हैं। तो तब हम लोग इंद्रिय के जो अलग अलग प्रलोभन हैं, इंद्रिय के अलग अलग वेग हैं, उसके प्रति आकर्षित नहीं होते हैं। तो प्राथमिक अवस्था में हम लोगों को लगता है कि वी आर एंजॉइंग, हम लोग भोग कर रहे हैं। एक्चुअली जब समय बीत जाता है तो समझ में आ जाता है, धीरे धीरे पर्दा खुल जाता है और समझ में आता है एक्चुअली आई वॉज एल्यूड, मैं दासत्व कर रहा हूँ। तो हम दास बन जाते हैं और हमारे जो फ्रीडम है, हमारे जो के स्वतंत्रता है वो खो जाता है। वी बिकम सर्वेंट ऑफ आवर सेंसेस, वी सर्वेंट ऑफ अदर्स, सर्वेंट ऑफ वोमेन और सर्वेंट ऑफ कंपनी बॉस। तो इसीलिए असली हीरोइज्म वो है जब हम कृष्ण की सेवा में हमारे मन और इंद्रियों को नियुक्त करते हैं। एंड बेस्ट वे टू सर्व कृष्णा इफ यू सर्व हिज रिप्रेजेंटेटिव, अगर आप कृष्ण के प्रामाणिक भक्त जो हैं गुरु की सेवा करते हैं। तो गुरु की सेवा करने के द्वारा आप कृष्ण की सेवा कर सकते हैं, गुरु के आंदोलन में योगदान करने के द्वारा अपने मन और इंद्रियों को पूर्ण रूप से एंगेज कर सकते हैं। तो और इसके द्वारा आप हमेशा कृष्ण कॉन्शियसनेस में लगे रहेंगे। तो वो असली हीरोइज्म है, दैट इफ वी इफ वी इफ वी
अगर हम इंद्रियों के खिलाफ युद्ध घोषणा करें, इंद्रियों के जो वेग है उसके खिलाफ युद्ध करें। प्रभुपाद जी बोलते हैं कि भक्ति का अर्थ है कि माया के साथ युद्ध करना। तो भौतिक जगत से आध्यात्मिक जगत जाना उतना आसान नहीं है, कि भौतिक जगत में सब तीन गुण के प्रभाव से एक मतलब क्या बोलते हैं भगवान के दूसरे तरफ बह रहा है, और भक्ति मतलब उसके खिलाफ जाना, उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में जाना। मतलब जैसे नदी है, नदी में पानी बह रहा है, ठीक है, और भक्ति मतलब आपको उसके मतलब माया भौतिक जगत में जो है वेग जो है वो नदी के जैसा बह रहा है, और आपको आध्यात्मिक जगत जाना है तो उसके अगेंस्ट में जाना है। तो आपको एक्सपीरियंस है, नदी स्विमिंग करते हैं जो लोग उनका एक्सपीरियंस है, हाँ, पानी स्रोत के खिलाफ जाना आसान है, ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल। हम लोग वो यात्रा में गए थे, याद है, फुलिया में, कैसे डूब के सब चले जा रहे थे, आप रे माया इस प्रकार सबको बह के लेके चला जाएगा। तो इफ यू डोंट हैव स्ट्रॉन्ग शेल्टर, अगर आपको बहुत बहुत शक्तिशाली आश्रय नहीं है, माया उड़ा के लेके चला जाएगा। तो लोटस फीट ऑफ गुरु, कृष्ण की चरण कमल जो है और गुरु के चरण कमल है, वैसे सुदृढ़ आश्रय, और उस आश्रय में रह के अगर हम लोग कृष्ण की सेवा करेंगे, गुरु की सेवा करेंगे, तो माया रेस्पेक्ट करेगी। और आप अपने इंद्रिय के जो वेग हैं उससे मुक्त हो पाएंगे। तो इंद्रिय के वेग किस प्रकार माया है आप समझ पाएंगे, इंद्र के वेग किस प्रकार ये अनर्था है, किस प्रकार ये बंधन का कारण है, वो आप समझ पाएंगे। तो प्राथमिक अवस्था में एक भक्त को शायद लड़ाई करना पड़ सकता है या पड़ता है, लेकिन गुरु के सेवा करने के द्वारा, कृष्ण की सेवा करने के द्वारा, धीरे धीरे उनके जो आसक्ति है वो कट जाता है। श्रील प्रभुपाद जी के कृपा से विदेश के बहुत सारे युवा लोग प्रभुपाद जी के सेवा करके, चैतन्य महाप्रभु के सेवा करके गोस्वामी बन गए। तो इस प्रकार गुरु सेवा में, कृष्ण सेवा में शक्ति है। तो गुरु या वैष्णव लोग भगवान के बहुत प्रिय होता है, और उनके आश्रय में रह के, उनकी सेवा करके, उनके आंदोलन में सहायता करके, हम लोग माया के जो प्रलोभन है या इस भौतिक जगत के जो अलग अलग ग्लैमर हैं, उससे हम लोग बाहर निकल सकते हैं। एंड वी कैन गेट रियल वी कैन गेट अट्रैक्टेड टू द रियल ब्यूटी ऑफ कृष्णा। भौतिक जगत के जो ब्यूटी हैं कुछ समय तक रहता है, जैसे मोमबत्ती होता है, कुछ समय के बाद क्या होता है, मेल्ट होके ख़त्म हो जाता है। उसी प्रकार द ब्यूटी ऑफ द बॉडी, आइदर मेल और फीमेल, पुरुष का हो या स्त्री का हो, स्त्री का पुरुष के प्रति, पुरुष का स्त्री के प्रति, कुछ समय के बाद पिघल जाता है, और हम लोग कुछ समय उसके प्रति आकर्षित होते रहते हैं, और जब समय बीत जाता है तो आकर्षण चला जाता है, तो फिर दूसरे स्त्री के प्रति आकर्षण हो जाता है, फिर तीसरे स्त्री के प्रति आकर्षण हो जाता है। तो इसलिए इस भौतिक जगत के जो सौंदर्य है, मांस हड्डी और खून से भरा हुआ है। प्रभुपाद जी लिखते, आप लोग पढ़िएगा, मेरा योग्यता नहीं है इसलिए मैं इतना बोल नहीं पा रहा हूँ, लेकिन प्रभुपाद जी के तात्पर्य आप लोग पढ़िएगा। तो एक्चुअली ये रक्त मांस हड्डी है, लेकिन हम लोग कृष्ण के प्रति, कृष्ण के सेवा में फिक्स नहीं होने के कारण, कृष्ण के प्रति समर्पित नहीं होने के कारण भौतिक विषयों के प्रति, शरीर के प्रति आकर्षित होते हैं। तो इसलिए हमें गुरु कृष्ण की सेवा करके थियोरिटिकल केवल समझने के साथ साथ रियलाइज़ करना चाहिए। कृष्ण के प्रति अगर हम लोग आकर्षित होंगे, आध्यात्मिक स्पिरिचुअल लाइफ में अगर आकर्षित होंगे, तो हमें वो आकर्षण अनुभव
नहीं होगा। तो इसलिए हमें गुरु कृष्ण की सेवा करके हमें कृष्ण के जो असली सौंदर्य हैं, कृष्ण के साथ कृष्ण भक्तों की जो दिव्य प्रेममय संबंध है उसके प्रति आकर्षित होना चाहिए। काम क्रोध ये दुखदायी है, लोग भौतिक जगत में लोग इसको एंजॉय करने के प्रयास करते हैं लेकिन और दुख पाते हैं और एंटैंगल होते हैं और नीचे जोनी में चले जाते हैं। लेकिन दिव्य आनंद मिलता है प्रेम में, दिव्य आनंद मिलता है इसमें सेवा में, सेवा में। तो हमें डेवलप करने के प्रयास करना चाहिए। तो कुंती महारानी उनके प्रार्थना में कह रहे हैं, नमो पंकजना भायो, नमो पंकजमालिने, नमो पंकज नेत्रायो, नमस्ते पंकजांग्रये। तो कृष्ण के जो सौंदर्य है बहुत ही सुंदर है, नमो पंकज नाभायो, कृष्ण के जो शरीर जो है, शरीर के अलग अलग अंग जो है कमल के साथ तुलना किया गया है उनके। हाँ, कृष्ण के 9 अंग कमल के जैसे, मैं बोला था क्लास में, कौन कौन बोल सकता है कुंती महारानी की प्रार्थना में? लोटस आईज। ओके, लोटस आईज, हाउ मेनी? टू लोटस आईज, ठीक है। फिर लोटस, लोटस, ओके, लोटस माउथ, ओके, 3 हो गया, लोटस मुखो कमल, लोटस फीट। कृष्ण के जो क्या बोलते नयन कमल, मुखो कमल, फिर चरण कमल, उनके चरणों को कमल के साथ, मैं उस दिन बोल रहा था, कब? नरसिंह चतुर्दशी के दिन बोला। तो गोपियां प्रार्थना करती हैं, चल सी जद ब्रजान चारायन पशु नलिन सुंदराम नाथ ते पदम शिलतीनांकुरे सीदतीतीनां कलिलतां मनोकंत गच्छति। कृष्ण के शरीर दिव्य है। तो चलसी जद ब्रजान चारायन पशु, हे कृष्ण जब आप पशु चराने के लिए जाते हैं ब्रज में, तो आपके जो चरण कमल है, चलसी जद ब्रजान चारायन पशुन नलिन सुंदरम, नलिन मतलब कमल। तो कमल का 3 गुण मैं बता रहा था, एक गुण है बहुत सुंदर है कमल दिखने में, दूसरा है स्मेल बहुत सुगंधित है, और तीसरा है बहुत कोमल है। तो कृष्ण के शरीर उसी प्रकार दिव्य है, कृष्ण के चरण जो है बहुत कोमल है, कमल के जैसा है। तो 2 नयन कमल, 1 मुख कमल, 2 चरण कमल, कितना हो गया? 5। और क्या बचा हुआ है? 2 कर कमल, 2 कर कमल, एक नाभि, एक नाभि, कितना हो गया? 8 हो गए। और कमल, एक मुख कमल जो उनके सुंदर मुखमंडल है, एक तो मुख है, होठ है, तो 2 हस्त कर कमल, 2 चरण कमल, ठीक है, 2 नयन कमल, 3 6 हो गया, फिर 1 नाभि हो गया, 1 मुंह हो गया, और 1 है होठ हो गया। तो इस प्रकार भगवान के शरीर बहुत ही सुंदर है। तो इसलिए कुंती महारानी कह रही है, कुंती महारानी कृष्ण की बुआ है, तो कृष्ण को ऐसे बोलेगा, प्रशंसा करेगा, अपने बुआ, अपने भांजे, क्या बोलते हैं, भांजे बोलते हैं, भाईपो, उसको बोलेगा, अरे तुम्हारा तुम्हारा चरण कमल के जैसा है, बोलता है कोई सीनियर व्यक्ति? तो कुंती महारानी कृष्ण के महिमा को, कृष्ण की पोजिशन को समझ पा रही है। तो नमो पंकज नाभाय, नमो पंकज नेत्राय, नमो पंकज नाभाय, नमो पंकज मालिने, उनके शरीर में कमल का माला है, नमो पंकज नेत्राय, नमस्ते पंकज अंगे। इस प्रकार कृष्ण के शरीर बहुत ही दिव्य है और हमें उस रियल सौंदर्य के प्रति हमें आकर्षित होना चाहिए, और वो आकर्षण होगा जब हम गुरु के गाइडेंस में कृष्ण की सेवा करेंगे, हमारे इंद्रियों को कृष्ण की सेवा में नियुक्त करेंगे। तो भगवान
उनके दिव्य रूप में, दिव्य विग्रह के रूप में भगवान प्रकट होते हैं हमें उस सेवा का अवसर प्रदान करने के लिए। तो राधा गोविंद जी, जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा महारानी, चैतन्य महाप्रभु, प्रहलाद नरसिंह देव की सेवा करके हम उनके दिव्य रूपों के प्रति आकर्षित हो सकते हैं। तो हम उस दिव्य रूपों के प्रति आकर्षित हो सकते हैं, तो इसलिए हमें जो वॉइस में रहते हैं हमें भगवान के विग्रह की सेवा करना चाहिए और एक सेवा करना चाहिए। कौन बोलेगा? डिवोटीज। ओके, और तीसरा? तुमको मैं एक बार दंडवत प्रणाम करूंगा। एक भगवान के विग्रह की सेवा करना चाहिए, भगवान के भक्तों की सेवा करना चाहिए, और तीसरा हरिओ हरिओ और एक भगवान के वाणी का सेवा करना चाहिए, मतलब प्रचार करना चाहिए। तो भगवान के वाणी का सेवा एक्चुअली भगवान का रियल सेवा है। भगवान के वाणी को सबके पास पहुंचाना, भगवान को ग्लोरीफाई करना, प्रचार मतलब भगवान की महिमा को पूरे विश्व में फैलाना। आज के दुनिया में क्या क्या फैला हुआ है? क्रिकेट का ग्लोरीफिकेशन फैला हुआ है, बिजनेस का ग्लोरीफिकेशन फैला हुआ है, पैसे का ग्लोरीफिकेशन फैला हुआ है, सुंदर स्त्री का ग्लोरीफिकेशन फैला हुआ है, दारू का ग्लोरीफिकेशन फैला हुआ है, नॉन वेज का ग्लोरीफिकेशन, मांसाहार का ग्लोरीफिकेशन फैला हुआ है। यस, बड़ा डिग्री प्राप्त करने की ग्लोरीफिकेशन फैला हुआ है। पीपल, लोग मैटेरियली बॉम्बार्डेड है, लेकिन वो बहुत ही नीचे स्तर के हैं, बहुत गिरे हुए हैं। तो इसलिए भगवान की महिमा अगर नहीं फैलाया जाएगा, भगवान की महिमा अगर नहीं फैलाया जाएगा तो लोग गिरे रहेंगे और हम लोग भी सबके साथ गिर जाएंगे। भगवान की महिमा का प्रचार नहीं होगा तो हम लोग क्या करेंगे? खाने में सोने में व्यस्त रहेंगे, सोलामाला जाप करके बस उस कोने में चले जाएंगे और फिर सो जाएंगे। सोलामाला जाप करने के बाद बस बारह पेट भर के प्रसाद खा के प्रभु बहुत अच्छा प्रसाद बनाया हरि बोल बोल के फिर सो जाएंगे। हरे कृष्ण हरि बोल बस। तो भीम कर्मा ब्रिकोदरा, तो हमें प्रभुपाद जी कृपा करके हमें अच्छा प्रसाद दिया है, तो प्रसाद खाइए लेकिन उसके साथ साथ भीम के जैसा सेवा करिए। भीम कर्मा सेवा करिए, तो भगवान के विग्रह का सेवा करिए, भगवान के भक्तों की सेवा करिए। भगवान के भक्तों की सेवा करेंगे अगर आपस में कोऑपरेशन करेंगे, जो वॉइस का स्टैंडर्ड है सब लोग मिलके फॉलो करेंगे, सेवा करेंगे। जैसे अभी प्रसाद थोड़ा सा लेट हुआ तो सब मिलके सेवा किए, ऐसे नहीं कि तेरा सेवा है राम मेरा नहीं है। ये भगवान की सेवा कोई गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट नहीं है। आपका डिपार्टमेंट है इधर इधर कोई आया है नहीं, इस डिपार्टमेंट उस डिपार्टमेंट का है। भगवान की सेवा मतलब मेरी सेवा है। तो आपस में मिलजुल के अगर हम लोग सेवा करते हैं तो मैत्री का संबंध होता है। संबंध मतलब कृष्ण सेंटर में है देन इट इज रिलेशनशिप। और हमें क्या करना चाहिए ना, हमें भगवान की वाणी का प्रचार करना चाहिए। तो जो आप लोगों के क्लासेस हैं, जो आप लोग फॉलो अप कर रहे हैं, अलग अलग क्लासेस हो रहे हैं, तो उस क्लास का क्लास सही तरीके से हो ये आप लोगों का दायित्व है। जितने बच्चे लोग क्लास में जुड़े हुए हैं उनको क्लास में जुड़ा के रखना, उसको फॉलो अप करना, उनके उनके स्पिरिचुअल प्रोग्रेस उसको ट्रैकिंग करना ये आप लोगों का रिस्पॉन्सिबिलिटी। अटेंडेंस देखना, किसी का कोई डाउट है उसको सुधार उसको उसको सॉल्व करना, इस प्रकार उनको प्रेरणा देना, ये सही सही क्या बोलते दायित्व है। जैसे काल गुरु महाराज बोल रहे थे कि खुद स्टैंडर्ड में आइए, चार नियम सोलामाला, हाँ भगवान की सेवा करिए और दूसरे को मदद करिए। तो इस प्रकार आप गुरु की सेवा कर सकते हैं और एक कृष्ण कॉन्शियस मूवमेंट को एक्सपैंड होने में मदद कर सकते हैं। तो इस प्रकार हमें भगवान के विग्रह की सेवा करने से भगवान के प्रति आकर्षित, भगवान के सौंदर्य के प्रति आकर्षण होगा, और भक्तों की सेवा करने से, गुरु की सेवा करने से हमारे हमें भगवान की कृपा होगा, भक्तों की कृपा होगा, तो उसमें शक्ति मिलेगा
हाँ हमें भक्ति में टिके रहने की शक्ति मिलेगा, माया से लड़ने की शक्ति मिलेगा, और भगवान के वाणी प्रचार करने से भगवान सबसे ज़्यादा प्रसन्न होते हैं, गीता में भगवान कहते हैं। तो भगवान बहुत प्रसन्न होते हैं। नचेत अस्मात् मनुष्येषु कश्चिन् मे प्रियकृतः, उससे प्रिय कोई नहीं है मेरा जो भगवान की वाणी का प्रचार करता है। तो इसलिए हमें अपने कर्तव्य के साथ साथ हमें देखना चाहिए कि हम लोग लगे हुए हैं भगवान के मिशन में। ऐसे नहीं कि आपने रेस्पॉन्सिबिलिटी दायित्व पालन करते करते बस उसमें इतना समय हम लोग इतना उसमें अटैच हो गए कि हमारे पास कृष्ण की सेवा का समय ही नहीं है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो मेरा रिक्वेस्ट है आप सभी से, तो आप लोग इसको अच्छे से स्मरण करिए डेली, इसको पालन करिए, इसको शेड्यूल में डालिए, अपने एंगेजमेंट में डालिए, तो तब धीरे धीरे आप उसमें आगे बढ़ेंगे। तो ये जो आप लोगों की डेली सेवा है, भगवान की सेवा करते, इसके द्वारा भगवान के प्रति आकर्षण बढ़ेगा, इल गेट मोर क्लोज कनेक्टेड। बहुत बार हम लोग मंदिर में रहते या वॉइस में रहते लेकिन सेवा नहीं करने से ना सेवा नहीं करते, तो सेवा नहीं करने से आकर्षण डेवलप नहीं होता। जैसे माँ और बच्चे का जो संबंध होता है, ये माँ और बच्चे में कौन ज़्यादा प्यार करते हैं एक दूसरे को? मदर। कौन ज़्यादा प्यार करते हैं? मदर। मैक्स बहुत बार बच्चे को समझ में ही नहीं आता कि माँ प्यार करती है, तो क्यों माँ का प्यार ज्यादा होता है? क्योंकि सेवा करती है। मैं ही प्रचार करते हुए मेरा एक्सपीरियंस हुआ है, जब बच्चे लोगों की ख्याल रखते तो मैं देखा बहुत स्वाभाविक रूप से प्रेम हो जाता है। तो उसी प्रकार अगर आप भगवान की सेवा करेंगे तो भगवान के प्रति प्रेम आ जाएगा। भगवान की सेवा करेंगे, गुरु की सेवा करेंगे, देयर इज नो कोई क्या बोलते हैं आपके भक्ति का जो डाउट्स है वो नहीं जाएगा जब सेवा नहीं करेंगे। बहुत क्वेश्चंस हैं बट यू डोंट सर्व, तो डाउट नहीं जाएगा। हाँ, सेवा करने की जो इच्छा है वो नहीं जाएगा। तो इसलिए बहुत महत्वपूर्ण है हम भगवान की सेवा करेंगे करते हैं। तो हम लोग कुछ सेवा सिखाएंगे आप लोगों को। तो सर्वप्रथम डेटी वेक अप कैसे करना पड़ता है, ठीक है? तो डीटी वर्शिप का मोस्ट इम्पोर्टेंट चैनल श्रील प्रभुपाद जी बताएं, जो भी हमने सुना है बताएं, वही मैं आपको बताऊंगा सिंपल वे में जो आप लोग कर सकते हैं। तो फर्स्ट है, जैसे मैं पहले भी कहा है, क्लीनलीनेस, ठीक है, विग्रह सेवा, क्लीनलीनेस, ठीक है। पहला जैसे क्लीनलीनेस, तो आपका आप क्लीन होना चाहिए, ठीक है, आपके ड्रेसेस क्लीन होना चाहिए, और फिर जो भगवान के भगवान जिस स्थान में रहते हैं उस स्थान को क्लीन रहना चाहिए, ठीक है। ये प्रिंसिपल है डीटी वर्शिप का। तो आप खुद क्लीन होना चाहिए, ऐसे नहीं कि गंदे कपड़े में आप आए हैं, हाँ, या दो घंटा सोने के बाद आए हैं आप भोग लगाने के लिए। दो घंटा सो लिया मतलब यू आर फुल्ली कॉन्टामिनेटेड, तो आपको नहा के आना चाहिए। तो हालांकि वॉइस में हम लोग उतना स्ट्रिक्ट स्टैंडर्ड नहीं बनाए हैं, लेकिन आपको एक क्योंकि आपका लाइफ आपके हाथ में है तो आपको पता है कितना आप इधर उधर कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको पता है क्या क्या सेवा है, उसके अनुसार आपने आपको शुद्ध रखिए। तो तिलक होना चाहिए, ठीक है, और जो भगवान जो स्थान पे रहते वो जगह बहुत सुंदर से क्लीन रखना चाहिए, भगवान की फोटो क्लीन रखना चाहिए। तो ये पहला चीज़ है। दूसरा चीज़ है पंचुअलिटी, ठीक है, टाइम से सेवा शुरू करना चाहिए और टाइम से ख़त्म करना चाहिए। जैसे हमारा डेली प्रसाद होता है, ठीक है, तो सपोज प्रसाद का टाइमिंग है 8 बजे, ठीक है, और आप डेली 8 बजे प्रसाद होता है और एक दिन 10 बजे, तो आपके मन में क्या चलेगा,
कि प्रसाद क्यों लेट है ना। तो एक व्यक्ति के स्वाभाविक फीलिंग होता है। उसी प्रकार जब आप भगवान की सेवा करते हैं तो आपको देखना चाहिए कि भोग लगाने का ये समय है, भगवान को जगाने का ये समय है, भगवान को सुलाने का ये समय है। तो उस समय के अनुसार सेवा शुरुआत होना चाहिए और समय के अनुसार सेवा एंड होना चाहिए। समझ रहे हैं? तो क्लीनलीनेस एंड पंचुअलिटी मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रिंसिपल ऑफ ड्यूटी वर्शिप। थर्ड है, जब आप सेवा कर रहे हैं यू आर असिस्टिंग स्पिरिचुअल मास्टर, जननी वसु कहते हैं, ये हमेशा आपकी चेतना होना चाहिए कि आई एम असिस्टिंग माय स्पिरिचुअल मास्टर, मेरे गुरु को मैं असिस्ट सेवा उनको सहायता कर रहा हूँ उनकी सेवा में। तो गुरु सेवा करते हैं कृष्ण की, या हम लोग गुरु को मदद करते हैं, नहीं तो गुरु बोलते हैं जब गुरु के प्रति बहुत विश्वास, ठीक है तू आज कर, तो गुरु की आज्ञा से हम लोग कृष्ण के सामने खड़े होते हैं। जब हम कृष्ण के सामने खड़े होते हैं आवर पोजीशन, हमारी पोजीशन क्या है? सर्वेंट। किनके? गुरु से। गुरु के सर्वेंट, गुरु की सेवक है हम लोग कृष्ण के सामने जा रहे हैं, है ना। और जो भी सेवा में मिलता है सबको सेवा करके गुरु कृष्ण की कृपा मिल गया तब क्या करेंगे? पॉकेट में लेके क्या करेंगे? You have to pass it to guru. पॉकेट में लेके सबको, हाँ मैं महान भक्त हूँ। जो भी कृपा मिला है किनके लिए मिला? गुरु से मिला, गुरु गुरु के गुरु के लिए मिला, तो गुरु को देना चाहिए। समझ रहे? तो जो भी कृपा मिलता है, एक्चुअली कृपा तो गुरु परंपरा से आते हैं, तो जो भी हमें भक्ति में प्रगति होता है तो क्रेडिट गुरु को पास करना चाहिए, या नीचे से कोई सम्मान आते तो गुरु को पास करना चाहिए, ऊपर से आते हैं तो गुरु से कृतज्ञता व्यक्त करना चाहिए। इस प्रकार आपके भक्ति, आपके हृदय, आपके चेतना जब गुरु और वैष्णवों की कृपा से भरा रहेगा तो माया अंदर घुस ही नहीं पाएगा हृदय में। तो नीचे के ऊपर नीचे से अगर रेस्पेक्ट आता है तो गुरु को पास करिए। नीचे से मतलब कोई जूनियर? हाँ जूनियर, ठीक है। या ऊपर से भगवान की कृपा, वैष्णव की कृपा आते हैं तो गुरु को क्रेडिट देना चाहिए, गुरु के कृपा से मेरा ऐसा हुआ है, गुरु के कृपा से हमारी प्रगति हुआ है। समझ रहे हैं? ये एक सही भक्तों का लक्षण है। तो एक तीसरा प्रिंसिपल है, समझ में आया? फर्स्ट इज क्लीनलीनेस, सेकंड इज पंचुअलिटी, थर्ड इज कॉन्शियसनेस। कॉन्शियस, व्हाट इज द कॉन्शियसनेस? असिस्टिंग द स्पिरिचुअल मास्टर। तो ये चौथा है, जब आप सेवा कर रहे हैं आपको याद रखना चाहिए कि मैं भगवान की सेवा कर रहा हूँ और मैं भगवान की सेवक हूँ। तो संबंध ज्ञान से सेवा करना चाहिए। जब सेवा करने का मूड होना चाहिए कि स्वयं भगवान है, हाँ, और मैं गुरु परंपरा के द्वारा भगवान पे अप्रोच कर रहा हूँ और भगवान की सेवा, भगवान स्वयं खड़े हैं इधर, हाँ, उनके विग्रह के रूप में, विग्रह भगवान अभिन्न है, हाँ, भगवान के फोटो भगवान अभिन्न है, हाँ, तो जिस प्रकार प्रभुपाद उदाहरण देते हैं, पोस्ट बॉक्स एंड ऑर्डिनरी बॉक्स, हाँ, ऑर्डिनरी पेपर एंड करेंसी, कोई फर्क नहीं है, भगवान के विग्रह और भगवान में कोई फर्क नहीं है। तो हम लोग उसी विश्वास के साथ भगवान की सेवा करना चाहिए, तो भगवान आपके साथ आदान प्रदान करेंगे, जिस प्रकार माधवेंद्र पुरी के साथ आदान प्रदान किए। समझ रहे हैं? तो ये हो गया चौथा, ठीक है। अभी प्रोसेस में आते हैं। तो जब पहले सेवा करने के लिए आते, रेडी होके आ गया, नहा जो भी है क्लीन होके नहा के, तो पहले आचमन करना चाहिए। फर्स्ट इज यू हैव टू डू आचमन, ठीक है। आचमन करके प्रणाम करना चाहिए। तो हम लोग डीटी वेकअप के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, तो फिर आचमन किया, ठीक है, फिर घंटी बजाना चाहिए, ठीक है। तो घंटी बजा के हम लोग परमिशन ले रहे हैं, पहले गुरु से परमिशन ले रहे हैं और फिर भगवान से परमिशन ले रहे हैं, ठीक है। तो प्रणाम कर लिया, जनरली ऐसा होता है कि आप आचमन कर लीजिए, पहले आचमन कर लीजिए फिर घंटी बजाइए। तो घंटी बजाए तो भगवान और गुरु महाराज उनको पता चल गया कि अभी हमें उठना है, ठीक है।
तो आपको उसी भावना से बोलना चाहिए कि कृपया, हाँ, या पहले गुरु को अप्रोच करते फिर धीरे धीरे ऊपर जाते। तो घंटी बजा के हम लोग नॉक करते, जैसे कोई सोते ना तो रूम के बाहर हम लोग नॉक करते ना, हाँ, कोई सोते तो रूम के बाहर नॉक करते हैं कि समय हो गया उठिए, कृपया उठिए। तो उसी प्रकार पहले घंटी बजा के नॉक करना चाहिए, नॉक तो जग गए तो अभी प्रणाम कर सकते हैं, समझ रहे, क्लियर? फर्स्ट आचमन एंड देन प्रणाम यू सेड, नो, फर्स्ट आचमन देन रिंग रिंग द बेल, ठीक है, फिर प्रणाम करिए, ठीक है। तो प्रणाम करके उठ गए, उठ के अभी अभी पर्दा पर्दा ऊपर कर दिया, ठीक है, पर्दा ऊपर कर दिया। तो पहले गुरु महाराज को उठाइए, गुरु महाराज और प्रभुपाद दोनों को, ठीक है, पहले गुरु महाराज को। तो जनरली उठाते तो पैर में टच करके उठाते हैं, जब आप उठाते हैं तो आपकी चेतना ऐसा होना चाहिए कि आप पैर में स्पर्श करके या पैर दबा के उठा लें। तो हालांकि हम लोग उठाते तो नॉर्मली पानी से उठाते हैं, पानी से सारा काम होता है, अगर आप पानी से नहीं कर सकते तो मेंटली कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले गुरु को आसन देना चाहिए, इदम आसनम, पानी से करते हैं तो मैं पानी का बोलता हूँ, पानी नहीं करेंगे तो आप मेंटली कर सकते हैं, ठीक है, घंटी बजाते हुए मेंटली कर सकते हैं। तो इदम आसनम श्री गुरवे नमो, ठीक है, इदम आसनम श्री, इदम आसनम परम गुरवे नमो। तो आसनम, ठीक है, तो आसन दे दिया। तो पहले जैसे कोई व्यक्ति नींद से उठते तो क्या होता है, एकदम नॉर्मल, एक जन एक व्यक्ति, जो भगवान भी एक व्यक्ति है ना, तो आसन दे दिया, इदम आसनम वही सॉरी इदम आसनम श्री गुरवे नमो, ठीक है। फिर गुरुदेव को जनरली क्या होता है, हम लोग भगवान को स्नान कराया जाता है या सबको स्नान कराया जाता है, लेकिन हम लोग वॉइस में नहीं करते हैं, अगर आप कर सकते तो अच्छा है, मैं उसको लेके बोल रहा हूँ, ठीक है, बहुत बहुत फटाफट हो जाता है, हो सकता है। डू फोर थिंग्स, नो, फर्स्ट यू हैव टू मसाज देयर फीट एंड वेक देम अप, देन आसन, देन आफ्टर दैट वॉश देयर फीट एंड देन आसन तक बोला, अभी तक कुछ नहीं, आसन बिफोर वन टाइम यू सेड दिस थिंग्स, आसन के बाद क्या बोला, क्या बोला मैं, यू सेड उत्तिष्ठाय श्री गुरुदेवाय नमः, लाइक दैट यू सेड, देन इदम आसनम श्री गुरुदेवाय नमः, देन एतत् पाद्यम श्री गुरुदेवाय नमः, देन इदम आसनम श्री गुरुदेवाय, दिस फोर स्टेप्स यू टेक। सो नाउ फर्स्ट यू हैव टू डू आसनम और फर्स्ट उत्तिष्ठा, उत्तिष्ठ तो पहले ही उठते हैं ना, उत्तिष्ठ तो मतलब उठाना, ओके, ठीक है, तो फर्स्ट उत्तिष्ठा देन इदम आसन, हाँ, तो मंदिर में क्या होता है, जनरली भगवान उठ जाते हैं, गुरुदेव उठ जाते हैं, तापर फिर क्या होता है, जब मंगल आरती हो जाता है उसके बाद क्या होता है, उसके बाद दर्शन आरती होता है 7 बजे, दर्शन आरती और मंगल आरती के बीच में क्या होता है, भगवान को नहलाते हैं, गुरुदेव को नहलाते हैं, समझ रहे ना, हाँ, सबको नहला के ड्रेस पहना देते हैं, फिर दर्शन आरती होता है। अभी हम लोगों के लिए क्या, हम लोग पास दर्शन आरती का समय, उसके पास समय नहीं है, ठीक है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, पहले ही भगवान को नहला दे सकते हैं, है ना, कैसे नहलाएंगे, वही मैं बोल रहा हूँ। तो पहले आप पहले आप जैसे घंटी बजाया, ठीक है, तब फिर पर्दा खोला, ठीक है, पर्दा खोलने के बाद उत्तिष्ठित श्री गुरवे नमः, ठीक है, पहले उत्तिष्ठित बोलना पड़ेगा, उत्तिष्ठित मतलब उठना, उत्तिष्ठित, ठीक है, एक दो जन लिख लीजिए, हो जाएगा, रिकॉर्डिंग भी हो रहा है ना, तो उत्तिष्ठित श्री गुरवे नमः, ठीक है, इदम आसनम श्री गुरवे नमः, उठ गए, बैठ गए, ठीक है, अभी
नहला दीजिए, ठीक है। पानी से, ठीक है। तो स्नानम शायद कहते हैं, स्नान या अभिषेक बोलते हैं। व्हाट अबाउट एतत् पाद्यम्? पादम कर सकते हैं। तो इदम इदम आसनम श्री गुरवे नमो, एतत् पाद्यम श्री गुरवे नमो, एतत् पाद्यम। अभी मत पूछिए, ठीक है, अभी मत पूछिए, क्योंकि सबको पता है, दूसरे से पूछ लीजिएगा, ठीक है। तो बहुत सिंपल है, सुन लेंगे तो समझ में आ जाएगा। तो एतत् पाद्यम श्री गुरवे नमो, ठीक है। फिर इदम स्नानम श्री गुरवे नमो, इदम वस्त्रम श्री गुरवे नमो, इदम तिलकम श्री गुरवे नमो, इदम आचमनियम श्री गुरवे नमो। बस गुरुदेव रेडी है, समझ में आया? तो और फिर इदम आसनम श्री गुरवे नमो, फिर लास्ट में फिर से आसन देना। ओके, मैं फिर से बोल रहा हूँ, उत्तिष्ठित उत्तिष्ठित श्री गुरवे नमो, इदम एतत् पाद्यम, इदम आसनम श्री गुरवे नमो, एतत् पाद्यम श्री गुरवे नमो, इदम इदम स्नानम श्री गुरवे नमो, इदम वस्त्रम श्री गुरवे नमो, इदम तिलकम श्री गुरवे नमो, इदम आचमनम श्री गुरवे नमो, इदम आसनम श्री गुरवे नमो। हो गया? जैसे आप करते हैं, उठते हैं ना, उठते बाद नहाते हैं, नहाने के बाद कपड़े पहनते हैं, कपड़े पहनने के बाद तिलक करते हैं, तिलक करने के बाद आचमन करते हैं, आचमन करने के बाद आंख इधर बैठते हैं, सेम, ठीक है। नेक्स्ट प्रभुपाद के लिए भी सेम, ठीक है। प्रभुपाद के लिए परम गुरवे, ठीक है, श्री गुरवे की जगह परम गुरवे। अभी नीचे से ऊपर जाना है, ठीक है। अगर आप नहीं कर सकते ये, मतलब अगर सपोज टाइम नहीं है आपके पास, नहीं कर सकते, तो आप उत्तिष्ठितम, फिर पाद्यम, फिर आसनम, फिर आचमनियम, इतना करके रोक सकते हैं, ठीक है। उत्तिष्ठितम जगह दिया, एतत् पाद्यम, इदम आसनम, एतत् पाद्यम, फिर इदम आचमनियम, इतना कर सकते हैं। हाँ, आगे वाला सब स्टेप बाय स्टेप लिखा है ना, या अगर आगे वाला आप नहीं कर सकते, सब कुछ टाइम नहीं है, ठीक है, तो इतना कर सकते हैं दोनों के लिए, ठीक है। अभी नीचे से ऊपर जाना है, ठीक है, जब आप उठाएंगे नीचे से ऊपर जाना है, ठीक है। तो जो पहले पंच तत्व, फिर नरसिंह देव, फिर जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा, फिर राधा गोविंद देव। तो फिर वही उत्तिष्ठित उत्तिष्ठित श्री पंच तत्वाय नमः, इदम आसनम श्री पंचतत्ताय नमः, एतत् पाद्यम श्री पंचतत्ताय नमः, इदम स्नानम श्री पंचतत्ताय नमः, इदम वस्त्रम श्री पंचतत्ताय नमः। अभी अभी पंच तत्व के लिए पंच, अभी इधर और इधर थोड़ा सा डिफरेंस होगा, क्योंकि गुरुदेव जीव तत्व है और पंच तत्व विष्णु तत्व है, ठीक है। हालांकि पंच तत्व में अलग अलग व्यक्ति अलग अलग तत्व हैं, लेकिन हम लोग सबको एक साथ कर रहे हैं, समझ रहे हैं ना। तो हम लोग उधर विष्णु तत्व के हिसाब से कर रहे हैं, ठीक है। तो कितना तक एक हो गया? इदम वस्त्रम। हाँ, वस्त्रम, वस्त्रम के बाद पंच तत्व तिलक करते हैं, तो इदम वस्त्रम पंच तत्व नम, इदम तिलकम श्री पंच तत्व नम। अभी इदम आभूषणम, ठीक है, आभूषण पहन अलंकार, इदम आभूषणम श्री पंचतत्ताय नमो, इदम आचमनम, इदम पुष्पम माल्यम, इदम माल्यम बोल सकते हैं, इदम माल्यम है पुष्पम श्री पंचतत्ताय नमो, इदम सुगंधिम श्री पंचतत्ताय नमो,
फिर इदम आचमनियम श्री पंचतत्ताय नमो इदम आसनम श्री पंचतत्ताय नमो हो गया। फिर से बोल रहा हूँ, इजी है, आप समझ जाएंगे तो, क्योंकि नॉर्मल है जैसे एक व्यक्ति करते हैं। उत्तिष्ठ तो उत्तिष्ठ श्री पंचतत्ताय नमो इदम आसनम श्री पंचतत्ताय नमो एतत् पाद्यम श्री पंचतत्ताय नमो। जैसे भगवान उठते तो पहले बैठते उसके बाद उनके चरण धुलाना चाहिए, वी आर हिज सर्वेंट एंड गेट द ब्लेसिंग्स, समझ रहे हैं ना। तो हम लोग भगवान के दास हैं, इस भावने से हमें भगवान की सेवा करना है। कंप्लीट करता हूँ मैं तो इदम एतत् पाद्यम हो गया श्री पंचतत्ताय नमो। फिर पाद्यम के बाद इदम स्नानम श्री पंचतत्ताय नमो। फिर पोछा दे दिया। फिर इदम वस्त्रम श्री पंचतत्ताय नमो। इदम तिलकम श्री पंचतत्ताय नमो। इदम आभूषणम श्री पंचतत्ताय नमो। इदम पुष्पम श्री पंचतत्ताय नमो। इदम सुगंधिम श्री पंचतत्ताय नमो। इदम आचमनम श्री पंचतत्ताय नमो। इदम आसनम श्री पंचतत्ताय नमो। सेम होगा नरसिंह देव के लिए, सेम होगा जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा महारानी के लिए, एक साथ कर सकते हैं। प्रहलाद नरसिंह देव, ठीक है, प्रहलाद नरसिंह है नमो, ऐसे बोल सकते। फिर जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा महारानी से नमो। और फिर राधा गोविंद जी, आप लोग कैसे करते हैं अभी? इंडिविजुअली करते क्या? फर्स्ट यू टेल टू इंडिविजुअली ओनली इन द बिगनिंग। तो देख लीजिए टाइम के ऊपर, अगर आप इंडिविजुअली कर सकते हैं इंडिविजुअली करिए, और एक साथ करेंगे तो एक ही है, करना तो सबको ही है। टाइम तो कम ही रहता है। हाँ टाइम कम रहता है, तो आप दोनों के एक साथ कर सकते हैं, ठीक है। जगन्नाथ के लिए श्री जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा महारानी नमः, और राधा गोविंद जी के लिए श्री श्री राधा गोविंदाय, श्री श्री राधा गोविंद जी राधा गोविंदाय नमः, एक साथ कर सकते, ठीक है। हाँ अगर आपके पास टाइम है, ठीक है, करते करते एक्सपर्ट हो जाते हैं तो। और एक चीज़ बोला मैं, आप ये सब पानी जितने बार जो जो बोलेंगे सब में पानी देना है। हाँ पानी देना है और चिंतन करना है। एकदम वस्त्रम मतलब बस पानी दिया, लेकिन आप चिंता, आपको मन ऐसे कि चिंतन कर रहे कि आप भगवान को वस्त्र पहना है, समझ रहे हैं, ये प्रोसेस है। तो अभी एक चीज़ मैं भूल गया इधर बोलने के लिए, जब भगवान उठ जाते हैं, भगवान जैसे भगवान भगवान को आसन दिया, ठीक है, गुरु को जगा दिया, भगवान को आसन दिया, ठीक है, तब लाइट जलाना चाहिए। मतलब जैसे जैसे आप सपोज आप किसी के घर जाके घर रूम में घुस गए, ठीक है, नॉक करके घुस के तुरंत लाइट जला दिया तो क्या होता है? हाँ नहीं, नींद तो टूट गया, लेकिन कैसे लगता है? इरिटेटेड, हाँ डिस्टर्ब लगता है। पंच नरसिंह देव का एक लीला उस दिन प्रभु बोल रहे थे, क्या बोल रहे थे? पहले नाइट बल्ब लगाओ, फिर उसके बाद वो स्पॉटलाइट लगाओ। हाँ उसी प्रकार, तो पहले लाइट मत जलाइए, ठीक है, गुरु को उठा दीजिए, प्रभुपाद जी को उठा दीजिए, फिर भगवान को उठा दीजिए, ठीक है, भगवान को थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड मतलब टाइम टेकिंग है फॉर आर आस, तो ऐसे कर सकते हैं कि इदम आसनम हो गया, फिर इतत् पाद्यम हो गया, फिर आचमनम, फिर आचमनम हो गया, ठीक है, आचमनम करके सबको उठा दीजिए, सबका आचमनम करके उठा दीजिए। अभी देखिए आपके पास समय है, आचमन फिर से आसन देना होता है, नहीं आसन तो बैठ गए,
दे सकते हैं आसना, ठीक है। तो इस प्रकार सबका सबका करके फिर लाइट ऑन करिए, ठीक है। उसके बाद आपके पास अगर समय है तो सबके फिर नीचे से पंचतत्व से चालू करिए, ठीक है। आय पहला क्या होगा? आफ्टर दैट स्नानम वस्त्रम, स्नानम, ठीक है। आचमन तक सबके कॉमन करके लाइट उठा दीजिए। उसके बाद अगर आपके पास समय है, ठीक है, तो आप आगे बढ़ सकते, हाँ आगे स्नान फन करा सकते हैं, ठीक है। अभी अगर जो व्यक्ति कर सकते हैं तो अच्छा है, अगर नहीं करेगा मतलब हालांकि अच्छा नहीं है। इधर अपना है नहाइए भगवान को, सेंड कर दीजिएगा, हाँ दिखा नहीं, रिकॉर्डिंग हो रहा है ना, सेंड कर दीजिएगा, ठीक है। तो अभी जब भगवान उठ गए तो आप पर्दा खोलिए, ठीक है। जब पर्दा खोलते हैं, जय श्री श्री राधा गोविंद देव जगन्नाथ बोले देव सुभद्रा महारानी, तो भगवान को बोलना चाहिए भगवान कृपा करके आप दर्शन दीजिए। जब उत्तिष्ठित बोलते तो भगवान को ऐसे बोलते कि भगवान आप कृपा करके उठिए, भगवान के चरणों में रिक्वेस्ट करते कि आप कृपा करके उठिए और आपके आपके शुभ दृष्टि सभी भक्तों को सारे जगतवासी को दीजिए और आपके शुभ दृष्टि से आपको दर्शन करके पूरे जगत के लोगों के पाप विनाश हो जाएगा और सब लोग का मंगल हो जाएगा। इसलिए मंगल आरती कहते हैं, आपके दर्शन करके सब जीव के अमंगल विनाश हो जाएगा। तो कृपा करके आप दर्शन देके शुभ दृष्टि सब जीवों के प्रति शुभ दृष्टि दीजिए, भगवान को रिक्वेस्ट करना चाहिए। वी आर नॉट ऑर्डरिंग गॉड दैट यू वेक अप, वी आर रिक्वेस्टिंग गॉड टू वेक अप। एंड भगवान सुबह से लेके शाम तक खड़े रहते हैं भक्तों को दर्शन देने के लिए। तो इसलिए जब भगवान रात को रेस्ट लेने रेस्ट दिलाते, बहुत प्यार से रेस्ट दिलाना चाहिए। भगवान सच में ही खड़े रहते हैं, एक पोज में खड़े रहते हैं, आपको एक घंटा खड़ा कर देता हूँ इधर, कैसा लगता है। तो इसलिए भगवान जब सोते हैं तब हमें भगवान के पैर मसाज करना चाहिए, भगवान के हाथ मसाज करना चाहिए। भगवान आपके लिए खड़े हैं, समझ रहे हैं? तो ये डेटी वेकअप हो गया, अभी डेटी रेस्ट आसान है। तो जब रेस्ट देते हैं अभी, क्योंकि चंदन जितना दिन चंदन चलेगा उतना दिन आप डेली भगवान को पूरा पोछा दीजिए, भगवान को गुरु परंपरा को, ठीक है। पोछा लगाने के बाद आप पहले जब आते हैं, अभी डेटी रेस्ट के बारे में मैं बोल रहा हूँ, तो जब आते हैं फिर सेम चीज़ आचमन करना चाहिए, ठीक है। आचमन करके प्रणाम करना चाहिए क्योंकि दर्शन खुला है, आचमन करके पहले प्रणाम करना चाहिए और उधर आचमन करके पहले नॉक करना चाहिए, रिंग करना चाहिए, उसके बाद प्रणाम। तो इसमें पहले आचमन करना चाहिए, आचमन करके प्रणाम करना चाहिए, प्रणाम करने के बाद फिर भगवान के परमिशन लेके कि भगवान मैं आपको विश्राम देने के लिए आया हूँ, आपके फूल उतार रहा हूँ, तो परमिशन लेके फिर भगवान से भगवान के फूल ऊपर से आना चाहिए, ठीक है। राधा गोविंद जी जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा महारानी पंचतत्व नरसिंहदेव पंचतत्व, फिर उनका फूल नीचे उतरना चाहिए, ठीक है। उतार लिया, फिर माला उतार लिया, फिर भगवान को पोछिए, ठीक है। अगर जब चंदन यात्रा खत्म हो जाएगा तो पूरा पोछने की जरूरत नहीं, तब एवरी 15 डे पोछा लगाना चाहिए भगवान को, समझ रहे हैं? तो एकादशी के दिन इसको फिक्स कर सकते हैं हम लोग, एवरी एकादशी भगवान के पूरे फोटो को क्लीन करना चाहिए गुरु परंपरा। तो तो भगवान के पूरे फोटो, अभी क्योंकि गर्म है तो फोटो क्लीन करें तो भगवान को शीतलता मिलेगा, तो फोटो क्लीन करते हैं, फिर प्लेटफॉर्म क्लीन करते हैं, ठीक है। प्लेटफॉर्म क्लीन करने के समय फ़ोटो को थोड़ा सा हल्के से उठाना चाहिए, नीचे से क्लीन कर लेना चाहिए, ठीक है, सब फोटो का, क्योंकि माला बहुत बार फूल पीछे गिरता है। तो क्लीन कर दिया, फिर माला जो है गुरु परंपरा को, माला और फूल प्रभुपाद और गुरु महाराज को दिखाना चाहिए। जब माला उतर लिया तो गुरु महाराज के गले में एक दे दीजिए, प्रभुपाद जी के गले में एक दे दीजिए, ठीक है। फिर जब प्लेटफॉर्म पहुंच लिया तो माला फूल डस्टबिन में दे दीजिए, माला इधर रख सकते हैं, फूल
मैक्सिमम फूल उधर दे दीजिए, कुछ फूल और कुछ तुलसी रख दीजिए भक्तों को देने के लिए, ठीक है, वो प्लेट में रख दीजिएगा। हो गया, हो गया, अभी आप पर्दा बंद कर दीजिए, ठीक है, मिस्टर अर्जुन प्रभु अभी पर्दा बंद कर दीजिए। प्लेटफॉर्म पहुंच गया, पर्दा बंद कर दिया, अब रेस्ट देना है। तो रेस्ट, रेस्ट जब देते हैं पर्दा बंद करके भगवान को रेस्ट देते हैं। पर्दा खोल, जैसे जैसे किसी का दरवाज़ा खुला है और दरवाज़ा खोल के आदमी सो जाता है, सबके सामने आदमी सोता है, सोना मतलब प्राइवेट काम है ना, तो आप बाहर के लोगों के सामने सो सकते हैं नहीं। तो पर्दा बंद कर दिया, ठीक है, पर्दा बंद करने के समय जय श्री राधा गोविंद देव जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा महारानी बोल के पंचतनव सिंह, तो पर्दा बंद कर दिया। पर्दा बंद करके अभी घंटा लीजिए, और जब भी आप माला खोलते हैं आसन शुड बी, यू शुड स्टैंड ऑन आसन, गोइंग टू इज नॉट स्टैंडिंग ऑन आसन। तो आसन बीच में लाके आसन के ऊपर, फिर आसन उधर जाएंगे, आसन उधर लेके जाना चाहिए, ठीक है। अभी जब नहला, अभी सुला रहे हैं, तो जब जगा रहे हैं तो नीचे से ऊपर जा रहे हैं, जब सुला रहे हैं ऊपर से नीचे आएंगे, समझ रहे हैं, जब जगा रहे हैं तो नीचे से ऊपर, सुला रहे हैं ऊपर से नीचे, तो पहले राधा गोविंद जी को सुलाना चाहिए, ठीक है। जब सुलाते हैं तो पानी से बोलते हैं आगच्छ स्वयनम स्थानम, आगच्छ मतलब आइए, स्वयनम मतलब सोने के लिए, स्थानम मतलब स्थान, सोने के स्थान पे, कृपया सोने के स्थान पे, आगच्छ स्वयनम स्थानम श्री राधा गोविंदाय नमः, ठीक है, इदम स्वयनम श्री राधा गोविंदाय नमः, सो गए, ठीक है। फिर आगच्छ स्वयनम स्थानम, तो उसके पहले थोड़ा बेड प्रिपेयर करना चाहिए, ये कोई बुक नहीं है, बुक है लेकिन उसमें और डिटेल से आप, तो मैं सिंप्लीफाई करके नहीं, वो सुन के आप लोग लिख के एक चार्ट बना के लगा दीजिए, ठीक है। अगच्छ, तो इसके पहले आप मेंटली थोड़ा बेड प्रिपेयर कर लीजिए, फूल का बहुत सुंदर बेड है, इधर राधा रानी सोएंगे, कृष्णा सोएंगे, जगन्नाथ जी सोएंगे, बलदेव जी सोएंगे, सुभद्रा महारानी, पंचरत्न नरसिंह देव सोएंगे, हाँ, बहुत सुंदर बिस्तर है, हाँ, तकिया है, हाँ, तो पानी बाद में भी दे सकते हैं, बहुत सुलाने के बाद में भी दे सकते हैं, और बहुत सुंदर हवा बह रहा है, विंडो है भगवान के घर में, और पास में बहुत सुंदर फूल का पेड़ है, उसका स्मेल आ रहा है, अलग अलग सुंदर सुंदर फूल का जूई, जितना फूल आपके आपके इमेजिन में है, ठीक है, माइंड को यूज़ करिए भगवान की सेवा में, इसको मानस सेवा कहते हैं। कृष्ण बोलते हैं ना गीता में, मानस देहो गेहो जो किचु मोर, और पिलो तू आप नंद किशोर, मन मना भव मन भक्तो, मन से भगवान की सेवा करिए तो मन पवित्र हो जाएगा, डेली योर माइंड विल बी इन कॉन्टैक्ट विद कृष्णा, आपके मन कृष्ण के स्पर्श में रहेगा, कृष्ण के संस्पर्श में रहेगा, तो आपके मन शुद्ध हो जाएगा, समझ रहे हैं। मन किसी लड़की और किसी विषय से नहीं देके, मन कृष्ण को दीजिए, तो इस प्रकार मन हमारा हमारा मुक्ति का कारण है, मन हमारा पतन का कारण हो सकता है, तो मन कृष्ण को दीजिए तो मन आपकी मुक्ति का कारण होगा। तो इस प्रकार आपने पहले सजा लिया, ठीक है, दो मिनट घंटी बजा के, एक दो मिनट घंटी बजा के आपने बिस्तर सजा दिया, ठीक है, हरि बोल, सुन रहे हैं, सजा दिया, हाँ, सबका बेड एक साथ में, एक साथ लगा दिया, पानी भी रख दिया, ठीक है। तो और फिर अभी आप घंटी बजा के पानी देके के आगच्छ स्वयनम स्थानम श्री राधा गोविंदाय नमः, इदम स्वयनम श्री राधा गोविंदाय नमः, आगच्छ स्वयनम स्थानम श्री जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा महारानी नमः, इदम स्वयनम श्री जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा महारानी नमः, आगच्छ स्वयनम स्थानम श्री प्रह्लाद नरसिंहाय नमः, इदम स्वयनम श्री प्रह्लाद नरसिंहाय नमः, आगच्छ स्वयनम स्थानम श्री पंचदत्ताय नमः, इदम स्वयनम श्री पंचदत्ताय
थ्री मंथ वो दो मंथ में अंतर है ना, पहले बुलाते हैं फिर उसको सुलाते हैं। हाँ पहले तो रिक्वेस्ट करते कि आप कृपया आइए, आगच्छ, आगच्छ मतलब आइए, शयनम स्थानम मतलब स्थान में, ठीक है, तो इदम इदम शयनम अभी सो जाइए, उसके बाद पहले दम। हाँ तो हो गया अभी अभी जनरली ठीक है, फिर तो भगवान को सुला दिए अभी अभी गुरु परंपरा का सुलाइए, ठीक है, गुरु परंपरा का सुलाइए, फिर प्रभुपाद जी को सुलाइए, फिर गुरु महाराज को सुलाइए, ठीक है, आगुच्छ स्वयनम, फिर गुरु महाराज गुरु परंपरा का बेट रेडी कर दिया, प्रभुपाद जी का बेट रेडी कर दिया और गुरु महाराज का बेट रेडी कर दिया, ठीक है, तो बेट रेडी करके फिर बेट रेडी करके हाँ तो प्रभुपाद जी का बेट के लिए आप मायापुर में प्रभुपाद जी का बेट चिंतन कर सकते हैं, गुरु महाराज के लिए गुरु महाराज का बेट मायापुर में चिंतन कर सकते हैं, या जिधर आपने देखा है गुरु महाराज रेस्ट ले रहे हैं, गुरु परंपरा के लिए किसी एक जन का गुरु पर में बहुत जन है तो चिंतन करके फिर आपने उनको रिक्वेस्ट किया आगच्छ स्वयनम स्थानम, आगच्छ स्वयनम स्थानम श्री गुरु परंपराय नमः, आगच्छ इदम स्वयनम श्री गुरु परंपराय नमः, आगच्छ स्वयनम स्थानम श्री परम गुरुवे नमः, इदम स्वयनम श्री परम गुरुवे नमः, आगच्छ स्वयनम स्थानम श्री गुरवे नमः, इदम शयनम श्री गुरवे नमः। अभी मसाज करिए, ठीक है, उनको पानी दे दिया, मसाज करिए, पहले राधा गोविंद जी का मसाज करिए, फिर जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा माने का मसाज करिए, और फिर नरसिंहदेव प्रहलाद महाराज का मसाज करिए, फिर पंचतत्व का मसाज करिए, फिर तो राधा गोविंद का मसाज करने के लिए आप राधा गोविंद जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा माने के लिए ऊपर वाले प्लेटफॉर्म में हाथ टच करके मसाज कर सकते हैं, ठीक है, जनरली ऐसे करते हैं ऐसे, ठीक है, यू शुड रिमेंबर देयर लोटस फीट, उनके चरण कमल को चिंतन करके उनके चरण कमल का मसाज करना चाहिए, हाथ का मसाज कर सकते हैं, तो और उसी प्रकार जगन्नाथ फिर बलदेव फिर सुभद्रा महाराज का मसाज कर सकते हैं, फिर नीचे वाले प्लेटफॉर्म में आए, फिर प्रहलाद नरसिंहदेव का मसाज करिए, नरसिंहदेव भगवान प्रहलाद महाराज का, फिर पंचतत्व, फिर पंचतत्व का मसाज ज़्यादा करना चाहिए, क्योंकि लोग डांस करते रहते संकीर्तन में, उनके पैर में कितना कष्ट होगा, नित्यानंद अद्वैताचार्य, हाँ अच्छे से मसाज करिए और एकदम हृदय में चक्कर लीजिए, ठीक है, नित्यानंद प्रभु का चैतन्य महाप्रभु का एकदम गोद में बिठा के मसाज करिए, तो बहुत प्यार से एकदम, तो बहुत कृपा मिलेगा, फिर अद्वैत आचार्य, फिर गदाधर पंडित, फिर श्रीवास ठाकुर, उनके मसाज करना चाहिए, थोड़ा थोड़ा टाइम स्पेंड करिए, फिर आ जाइए गुरु परंपरा, फिर गुरु परंपरा में नहीं अगर असुविधा है तो आप डायरेक्ट प्रभुपाद और गुरु महाराज को कर सकते हैं, ठीक है, तो प्रभुपाद जी का मसाज कर दीजिए, प्रभुपाद जी का हाथ मसाज कर दीजिए, गुरु महाराज का चरण कमल मसाज कर दीजिए और फिर उनके हाथ मसाज कर दीजिए, ठीक है, मसाज करके फिर पर्दा बंद कर देना चाहिए, जब सो जाते हैं तो लाइट ऑफ हो जाना चाहिए, जब सो जाते हैं तब लाइट ऑफ हो जाना चाहिए और फिर मसाज करना चाहिए, मसाज के पहले लाइट ऑफ हो जाएगा, सुला दिए, आगच्छ स्वयनम स्थानम हो गया, इदम स्वयनम, इदम स्वयनम, इदम स्वयनम,
राधा गोविंद थे गए, राधा गोविंद से गुरु महाराज तक शयन हो गया, ठीक है, फिर लाइट ऑफ कर दीजिए। उसके बाद प्यार दबाना। जनरली मंदिर में दो लाइट रहता है, एक एक मतलब हाँ, तो जनरली जैसे भी लोग सोते हैं तो एक हल्का लाइट होता है, ठीक है, और मसाज जो होता है सोने के समय होता है मसाज, और तब लाइट नहीं जलता है, समझ रहे ना? तो सोने के बाद फिर मसाज करिए, लाइट ऑफ हो जाएगा फिर मसाज करिए, फिर पर्दा देके फिर प्रणाम करिए, फिर जाइए। तो ये जो हैं टोटल आपको मतलब 20 मिनट में करना है, ठीक है, शयनम 20 मिनट में, और अगर आपको भगवान की पूरा फोटो पहुँचना नहीं है तो 15 मिनट में हो जाएगा, ठीक है, केवल प्लेटफॉर्म पहुँचना है, और फिर जगाना भी आपको 20 मिनट में करना है। तो किसी को अगर ज़्यादा समय लगता है तो थोड़ा पहले आ जाना पड़ेगा, लेकिन भगवान टाइम से उठना चाहिए, ठीक है। तो अभी हम लोगों का जो भगवान को जगाने का समय है 4:45 तक हो जाना चाहिए, ठीक है, नेक्स्ट एक वीक, ठीक है, और भगवान को उठाने का जो समय है, भगवान को सुलाने का समय है, भगवान के सुलाने का समय आप 8 से 9 बजे के बीच में कर सकते हैं, ठीक है। तो बिगिनिंग में क्या होता है, जननिवास वो बोलते हैं कि भगवान हमारे सिचुएशन के अनुसार स्टैंडर्ड फॉलो करते हैं, और फिर जब हम लोग भक्ति में प्रगति करते हैं तो हम लोग भगवान के स्टैंडर्ड के अनुसार शेड्यूल बनाते हैं। तो बिगिनिंग में हम लोग भक्ति में आगे बढ़ने, आप जो भक्ति आगे बढ़ने के लिए हम लोगों के सिचुएशन के अनुसार स्टैंडर्ड बनाते हैं, भगवान को फॉलो करते हैं, और फिर जब हम लोग भक्ति में प्रगति करते तो हम लोग भगवान के स्टैंडर्ड के अनुसार हम लोग फॉलो करते हैं। तो इस प्रकार, और फिर उसके बाद फिर फूल जो है सबको दे सकते हैं। जब आप सेवा कर रहे हैं तो आप सबके प्रतिनिधि होकर सेवा कर रहे हैं, मतलब गुरु को सहायता कर रहे हैं ये भावना से, और सबके तरफ से जितने भी भक्त रहते हैं, पुजारी जिस जननिवास को कहते हैं, जो पुजारी भक्त हैं वो सारे भक्तों की सेवक हैं, तो ऐसे जो आरती भी करते हैं वैसे ही। ओके, तो मैं डेटी वेक अप बोल दिया, डेटी रेस्ट बोल दिया, ठीक है, तो भोग ऑफरिंग देखते हैं थोड़ा बाद में कहते हैं, केवल भोग ऑफरिंग तो इनको जान, ठीक है, सबको एक बार बोल देते हैं, बोल देंगे जाने के टाइमिंग वेक अप टाइम है 4:30 to 4:45, ठीक है, 4:45 डेटी वर्शिप आप सिखा सकते हो, बस डेटी वर्शिप। तो डेटी रेस्ट 8 to 9 o'clock के बीच में, दोपहर में कितने बजे सुला सकते, पूरा कटा समय घुमाते बारे में भगवान के, दो समय भोग लेके जावे भगवान को रेस्ट, भगवान को जगा सकते हैं 6 बजे जगा सकते हैं, भगवान को सुला दीजिए, ठीक है, पूरे भोग लग दीजिए, तारपर घूम पा रही थी, ठीक है जी। एक बार जागानों टाइमटा फिक्स कर तो जगाते पारें तो छोटा समय जागी दिन, ठीक है, ना जे रखम प्रयोजन अनुसार भगवान के जगह तब ही होगा।
ओके, श्रील प्रभुपाद की, समवेत भक्त वृंद की, गौर प्रमानंदे, हरि हरि। तो आप लोग सब लोग अच्छे से सेवा करिए, अच्छे से साधना करिए, और शेड्यूल जो है डेली शेड्यूल उसको बना के रखिए। रूपा जी बोलते हैं अगर आप भगवान के वाणी का प्रचार नहीं करेंगे, भगवान की सेवा नहीं करेंगे, शेड्यूल मॉर्निंग प्रोग्राम नहीं करेंगे, श्रवण कीर्तन नहीं करेंगे, तो जो मंदिर हैं वो कबूतर के खचा बन जाएगा। रूपा जी बोलते हैं इट विल बिकम द होम ऑफ पिजियन। सो बी केयरफुल। तो अगर हम लोग